सर्दियों में एक चिड़िया एक लोहे के रॉड पे बैठ जाती है और ठंड इतनी भयानक होती है कि उसके पंजे उस रॉड से जम जाते हैं और जब वह चिड़िया उड़ने का प्रयास करती है तो वह उड़ नहीं पाती है। तभी एक लड़के की नजर उस चिड़िया पे पड़ती है तो वह उस चिड़िया को बचाने के लिए उसके पास आता है, लेकिन जब वह देखता है कि उसके पैर उस रॉड से जम चुके हैं तो वह मुंह से भाप देकर उसके पंजों पे लगी बर्फ को गलाता है और जब बर्फ गल जाती है तो वह उस चिड़िया को आजाद कर देता है। दोस्तों, हमारा चैनल सब्सक्राइब करने के लिए आपका दिल से शुक्रिया।